ये गेम जानलेवा होते हैं। लेकिन दोस्तों इंडिया की लड़की एक दिन इस गेम को खेलने आ जाती है, लेकिन दोस्तों जापान की लड़की इंडिया की लड़की को मना कर देती है कि ये गेम तुमसे नहीं खेला जा सकता। तभी इंडिया की लड़की को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है और इस गेम के चैलेंज को एक्सेप्ट कर लेती है। इंडिया की लड़की के साथ जो होने वाला है उसे देखने से पहले राम का नाम लेकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जो भी बंदा ऐसा करेगा उसे 24 घंटों में अच्छी सी खबर मिलेगी। यकीन ना हो तो करके देख लेना। दोस्तों इंडिया की लड़की भी कोई कमजोर नहीं होती, ये तो गेम को आसानी से पार कर देती है।